हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ऑनलाइन मित्रा हिंदी में। मैं हूं आपका दोस्त हेमंत। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक कलर टीवी को रिपेयर करने जा रहे हैं, एक CRT कलर टीवी को। और आप देख सकते हैं यहाँ पे संतोष कंपनी का ये कलर टीवी है, CRT टीवी है। तो ये टीवी अभी डेड है, पूरी तरह से डेड है। इसमें कोई डिस्प्ले, कोई साउंड, कुछ भी यहाँ पे रास्टर वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है। तो इसको हम स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से चेक करते हैं और कैसे रिपेयर करते हैं, इसका पूरा डिटेल्स हम इस वीडियो में बताएंगे, वो भी पूरा स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो को ज़रा भी स्किप मत कीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और इसका कैबिनेट हमने खोल दिया है और सीधा इसके PCB को हम देखते हैं और स्टेप बाय स्टेप तरीके से हम चेक करते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो ये रहा इसका PCB प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। सबसे पहले दोस्तों हमें वोल्टेज चेक करना है, 110 वोल्ट यहाँ पे बन रहा है कि नहीं, जो EST सेक्शन हॉरिजॉन्टल आउटपुट सेक्शन को जाता है। तो हमें वोल्टेज चेक करना है या इसका पावर सप्लाई में फॉल्ट है, इसको हमें सबसे पहले चेक करना है कि वोल्टेज हमें कहाँ तक मिल रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वोल्टेज चेक करते हैं। यहाँ पे हमने मल्टीमीटर को DC 200 वोल्ट की रेंज पे चेक कर दिया है और इसका नेगेटिव वायर, मल्टीमीटर का नेगेटिव वायर ग्राउंड कर दिया है। और यहाँ पे 110 वोल्ट का जो सप्लाई है वो कम बन रहा है, 35 या 37 बन रहा है। और 24 वोल्ट का सप्लाई भी यहाँ पे कम बन रहा है, 8 वोल्ट के करीब। और 12 वोल्ट की सप्लाई भी यहाँ पे बहुत ही कम बन रहा है, 3-4 वोल्ट यहाँ पे बन रहा है। तो यहाँ पे लो वोल्टेज सप्लाई यहाँ पे मिल रहा है। तो हम फ़िल्टर कैपेसिटर पे देख सकते हैं, यहाँ पे 300 वोल्ट मिल रहा है, जो कि ये प्राइमरी सेक्शन के सप्लाई ठीक है। और यहाँ पे STR पे भी 300 वोल्ट मिल रहे हैं। तो ये पावर सप्लाई का यहाँ पे फ़िल्टर सेक्शन सही है। और यहाँ पे 110 वोल्ट सप्लाई बनना चाहिए आउटपुट पे, यहाँ पे 110 वोल्ट सप्लाई नहीं बन पा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 15, 20, 35, 30 तक ही बन रहा है, यानी कि इसमें फॉल्ट है कि सप्लाई ड्रॉप हो रहा है। अब ये सप्लाई क्यों ड्रॉप हो रहा है, इसके क्या कारण हो सकते हैं? तो सबसे पहला कारण इसका ये हो सकता है दोस्तों, या तो इसके हॉरिजॉन्टल आउटपुट सेक्शन में कोई फॉल्ट हो, या सेकेंडरी साइड से जितने भी सप्लाई बन रहे 24 वोल्ट, 12 वोल्ट या 110 वोल्ट, इनमें से किसी भी सप्लाई लाइन में कोई फॉल्ट हो। तो सबसे पहले हमने चेक करना है कि ये सप्लाई लाइन में फ़ॉल्ट तो नहीं है, 110 वोल्ट वाली लाइन में फ़ॉल्ट तो नहीं है, या पावर सप्लाई का जो प्राइमरी सेक्शन है उसमें फ़ॉल्ट है। तो सबसे पहले हमें आउटपुट के ट्रांजिस्टर को चेक करना है। और हॉरिजॉन्टल आउटपुट का ट्रांजिस्टर बिल्कुल सही है। और इसका जो डायोड है इस पर हमने कंटिन्यूटी चेक की है, अगर कहीं शॉर्टिंग हो तो हमें यहाँ से पता चल जाएगा। तो हम इसके सभी पावर सप्लाई की सभी वोल्टेज सप्लाई जो सेकेंडरी साइड्स है उसको हम चेक कर लिया है। यहाँ पे दोस्तों कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। तो सबसे पहला जो क्लियर हो चुका है कि ये आउटपुट सेक्शन या 110 वोल्ट वाली लाइन में कोई शॉर्टिंग नहीं है। अब यहाँ पे हमें चेक करना है कि ये पावर सप्लाई प्राइमरी सेक्शन से STR वगैरह से तो नहीं आ रहा है। और एक और यहाँ पे हमें चेक करना है इसका फीडबैक सर्किट। तो इतना जो आप देख रहे हैं ये पावर सप्लाई का सेक्शन है, प्राइमरी और सेकेंडरी। ये साइड प्राइमरी है और इसकी अर्थिंग भी यहाँ से डिवाइड की गई है। और ये जो सेक्शन आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑटो कपलर लगा हुआ है और ट्रांजिस्टर और एक जेनर लगा हुआ है। यहाँ पे इसका फीडबैक सर्किट है। यहाँ पे लो वोल्टेज की सप्लाई ज़्यादातर यहीं से समस्या उत्पन्न होती है। यहाँ पे ट्रांजिस्टर और ऑटो कपलर और एक जेनर के ज़रिए यहाँ से फीडबैक लिया जाता है कि आगे कितना सप्लाई है, उसी हिसाब से आगे सप्लाई दिया जाता है पावर सप्लाई प्राइमरी से। तो यहाँ पे फीडबैक सर्किट में इसका फॉल्ट हो सकता है, या तो STR इसका ख़राब हो सकता है। तो हमें चेक करना है फॉल्ट कहाँ पे है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये इसका फीडबैक सर्किट है। यहाँ पे प्रीसेट लगा हुआ है और ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, ऑटो कपलर लगा हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो ट्रांजिस्टर है जो फीडबैक सर्किट में लगा हुआ है, ये ट्रांजिस्टर दरअसल फट गया है। ये देखिए आप, फटा हुआ, ब्लास्ट हुआ है। तो आप यहाँ पे गौर से देख सकते हैं। तो लो वोल्टेज की सप्लाई ज़्यादातर इसी कारण से उत्पन्न होता है। फीडबैक सर्किट में ट्रांजिस्टर, ऑटो कपलर और एक जीनर लगा होता है।
और प्रीसेट वगैरह लगे रहते हैं। तो सबसे पहले हमें ये ट्रांजिस्टर बाहर निकालना है पीसीबी से और हमें यहाँ पे रिप्लेस करना है नया। और आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है वो पूरी तरह से फट चुका है। तो इस तरह से अगर ये ट्रांजिस्टर फटा हुआ है तो निश्चित तौर पे इसका जो ऑटो कपलर है वो भी ख़राब हो गया होगा। 6.2 वोल्ट का ज़ीनर डायोड लगा रहता है, वो भी बिल्कुल शॉर्ट हो चुका होगा। तो सबसे पहले हमें इन ऑटो कपलर्स और ज़ीनर डायोड को भी चेक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से फट गया, तो निश्चित तौर पे इसका ज़ीनर डायोड मेरे को लगता है कि शॉर्ट हुआ होगा। तो हम ज़ीनर डायोड को भी मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी चेक करके इसको चेक कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये ज़ीनर डायोड को हमने चेक किया और दोनों साइड से यहाँ पे इसके कंटिन्यूटी 0 आ रहा है, यानी इसमें शॉर्टिंग है। बीप के साथ यहाँ पे कंटिन्यूटी दिखा रहा है दोनों साइड से। तो हमें ज़ीनर डायोड को भी बाहर निकाल देना है और निश्चित तौर पे इसमें जो ऑटो कपलर लगा है उसको भी चेंज कर देना है। तो चलिए दोस्तों, हम इसका ऑटो कपलर और ज़ीनर डायोड को भी बाहर निकाल के रिप्लेस कर दें। तो यहाँ पे हमने इसका ज़ीनर डायोड और ऑटो कपलर को पीसीबी से बाहर निकाल दिया है। फीडबैक सर्किट में इन्हीं का ज़्यादातर रोल रहता है वोल्टेज को मेंटेन करने का, सप्लाई को। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ज़ीनर डायोड लगा हुआ है 6.2 वोल्ट का, ये बिल्कुल शॉर्ट हो चुका है और हमें इसके साथ ही साथ ऑटो कपलर को भी चेंज कर देना है। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ पे नया रिप्लेस कर देते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीमीटर में दोनों साइड से इसका बीप आ रहा है, तो ये डायोड शॉर्ट हो चुका है, हमें इसको रिप्लेस करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो नया डायोड है, एक साइड से यहाँ पे कंटिन्यूटी दिखा रहा है 693 यहाँ पे रीडिंग आ रहा है और दूसरी साइड से इसका रीडिंग नहीं दिखाना चाहिए। और यहाँ पे हम देख सकते हैं जो ट्रांजिस्टर है वो पूरी तरह से फट चुका था जो यहाँ पे यूज़ किया था। तो हमने इसका नंबर भी ठीक तरह से नहीं दिख रहा था, लास्ट वाले नंबर दिख रहे हैं। तो हमने यहाँ पे पहचान लिया कि ये 431 नंबर का ट्रांजिस्टर है। और यहाँ पे हमने ट्रांजिस्टर, ऑटो कपलर और ज़ीनर डायोड को अपनी जगह पे सही लगा देना है। और उसके बाद हम इसको सोल्डर करके वोल्टेज चेक करेंगे कि सप्लाई हमारा सही हुआ है कि नहीं हुआ है, कि हमें और भी चेकिंग करना है। ज़्यादातर दोस्तों लो वोल्टेज सप्लाई में यही कंपोनेंट्स ख़राब होते हैं, तो निश्चित तौर पे ये फॉल्ट आपका ठीक हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, हम इसको सोल्डर कर देंगे और चेक कर लेंगे। सारे कंपोनेंट्स हमने लगा दिए हैं पीसीबी पे। अब हम इसको थिनर डाल के इसको सफाई कर देंगे, जो इसमें एक्स्ट्रा पेस्ट बचा है वो साफ़ हो जाएगा। तो दोस्तों, हमने ऑटो कपलर, ट्रांजिस्टर और ज़ीनर डायोड को चेंज कर दिया है। अब हम इसकी सप्लाई चेक करेंगे, इसमें सप्लाई वोल्टेज हमारा सही हुआ है कि नहीं, क्योंकि अगर 110 वोल्ट नहीं बनेगा तब तक ये टीवी ऑन नहीं हो पाएगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हमने मल्टीमीटर का जो नेगेटिव वायर उसको ग्राउंड कर दिया है और पॉजिटिव वायर को यहाँ पे डायोड पे लगा के चेक करते हैं और कैपेसिटर पे यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 110 वोल्ट यहाँ पे बन गया है और ये 24 वोल्ट का सप्लाई भी यहाँ पे हमें 26 दिखा रहा है और यहाँ पे 15 वोल्ट और 12 वोल्ट भी सप्लाई बन चुका है पूरी तरह से। तो इस तरह का फॉल्ट आने पर टीवी ऑन नहीं होगा। अगर सप्लाई 110 वोल्ट नहीं बन पाएगा तो टीवी ऑन ही नहीं होगा। तो दोस्तों, इस तरह का अगर फॉल्ट आए तो आप बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। ऑटो कपलर, ट्रांजिस्टर और ज़ीनर डायोड को आप चेंज करके। टीवी में इस तरह का लो वोल्टेज सप्लाई आए तो सबसे पहले आपको आउटपुट के ट्रांजिस्टर और EST को चेक करना है शॉर्टिंग के लिए। अगर वो शॉर्ट नहीं है तो सप्लाई लाइन को चेक करना है, जो सेकेंडरी साइड की जितनी भी सप्लाई है उनको चेक करना है कि कहीं शॉर्टिंग तो नहीं है। अगर वहाँ भी शॉर्टिंग नहीं है तो आप सीधा फीडबैक सर्किट को चेक करिए और इसके ट्रांजिस्टर, ज़ीनर को चेंज कर दीजिए। इस तरह से दोस्तों आप ट्रांजिस्टर, ज़ीनर और ऑटो कपलर को चेंज करके चेक कर सकते हैं और ज़रूरत पड़े तो प्रीसेट को भी आप चेंज करके देख सकते हैं। तो इस तरह के फॉल्ट को आप लगभग 15 से 20 रुपये में बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। लो वोल्टेज सप्लाई को ठीक कर सकते हैं और टीवी डेड है इसको भी आप इस तरह से ठीक कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए।